रुकिए। सामने बड़ बढ़िया हुआ है ना। हाँ लेकिन वो अपने यहाँ के जैसा बालू तो लेकिन जैसा वही बालू है। अरे वही बालू है, प्लस्तर बालू है। प्लस्तर वाला बालू है। समुद्र से निकलता है तो यहाँ से कोयलड़ वाला बालू आता है। ये प्लस्तर वाला बालू है। हाँ, अपने यहाँ से यही बालू आता है। बराबर